नमस्कार, मैं रिंकू कुमार STPS डिस्ट्रीब्यूटर। मैं लखीमपुर में आज बैठा हूँ और आज मैं मैम के पास आया हूँ। मैडम का नाम है सुमन। तो मैम से जान लेता हूँ कि इनको क्या क्या प्रॉब्लम थी और कब से दिक्कत थी। तो मैम बताइए क्या दिक्कत थी आपको? जी, पसलियों की दिक्कत थी। हमारी पसलियाँ चलने लगती, निमोनिया थी। पसलियाँ दिक्कत थी, पसलियाँ चलने लगती थी आपको, यानी कि निमोनिया की शिकायत थी आपको। जी। कब से दिक्कत थी आपको ये? जी, बचपन से थी। हाँ। फिर आपने क्या किया? जी, हमने दवा ली थी, पूजा मैम ने बताया। फिर नहीं, इससे पहले इससे पहले हमने दवाई ही मेडिकल से लेके हमने खा ली। कई डॉक्टर से दवाई ली। हाँ। तो वहाँ से फायदा नहीं हुआ आपको? जी नहीं, एक्सरा भी करवाया था, सब कुछ अल्ट्रासाउंड भी कराया? जी। उससे भी कुछ नहीं पता लगा? जी नहीं, उससे भी नहीं। पसलियों में मतलब सूजन आ गई थी। तो हाँ। दवाई काफी कराई आपने? दवाई बहुत काफी कराई पर फायदा नहीं हुआ उससे? जी नहीं। फिर आपने क्या किया उसके बाद? उसके बाद हमने सुई भी 1 महीने में मतलब 10-15 सुई लग जाती है। अच्छा, इंजेक्शन भी लगवाया आपने? हाँ, टैक्सिन कटरान ये अच्छा, चेक करके 3 सुई। ये सारे इंजेक्शन लगवाए आपने? हाँ। फिर आपने यहाँ से कैसे ठीक हुई? यहाँ से मैंने मेरी भी बैठी छोटी वाली पुष्पा जी? हाँ, पुष्पा जी बैठी, इन्होंने बताया कि दवा लो। अच्छा, पुष्पा जी ने आपको बताया कि आप दवा लो? हाँ, ठीक हो जाओगी। तब हमने कहा ठीक है, हम दवा लेंगे, ठीक हो जाएगी। फिर हमने 6-6.5 हज़ार की दवा निकलवाई। आपने यहाँ से 6-7 हज़ार की दवा निकलवाई? हाँ। क्या कर दिया था आपको? हमको कई किसी मतलब नाम नहीं पता है कैसे। उनको क्या दिया गया था? एक कार्डियोलॉग था, एक कार्डियोलॉग था और एक कफडॉग था, और एक इम्यूनोडॉग था। जी। वायरोडॉग, कफडॉग। एक वायरोडॉग था, एक कफडॉग था। ठीक है। अच्छा, इन्होंने यहाँ से एक इम्यूनोडॉग लिया था, वायरोडॉग लिया था और एक कार्डियोडॉग लिया था। इनको कितने यूज करते हैं हो गया आपको? जी, 1 महीना हो गया इनको यूज करते हुए। 1 महीना हो गया? हाँ, 1 महीना आपको से ऊपर हो गया है। लगभग 1.5 महीना होने वाला है। तो साथियों, इन्होंने यहाँ से कंपनी के प्रोडक्ट यूज किए, इम्यूनोडॉग, कफडॉग, वायरोडॉग, कार्डियोडॉग यूज किया और आज का रिजल्ट है इनका कि काफ़ी अपने आप को स्वस्थ महसूस कर रही हैं, जो कि काफ़ी दिन से दिक्कत थी। आज वो दिक्कत बिल्कुल ठीक है इनकी। और ये मैम बहुत ही ध्यान के पूर्वक इन्होंने अपनी दवाई को खाया है, उसका रिजल्ट लिया है। तो मैं संजय सर को थैंक्स करना चाहूँगा, धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने इतने अच्छे प्रोडक्ट बनाए और बहुत लोगों को मदद मिल रही है उनके प्रोडक्ट से। थैंक यू सर।